के का आज की वीडियो के इसा सलाम और इनके का वाकया आप दोस्तों के साथ बयान करेंगे आप दोस्तों गुजारिश तो है की वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले एक दफा हजरत ईसा आलाम अपने शागिर्द के साथ एक सफर पर जा रहे थे रास्ते में एक जगह आराम करने लगे और शगीर से पूछा तुम्हारी जेब में कुछ है शगीर ने जवाब दिया जी मेरे पास दो धर्म है हजरत ईसा आले सलाम ने अपनी जेब से एक धर्म निकाल कर अपने शगीर को दिया और फरमाया ये तीन धर्म हो जाएंगे करीब ही आबादी है तुम वहाँ से तीन धर्म की रोटियाँ लेकर आओ शगिर्द चला गया और रास्ते में वापस आते हुए सोचने लगा हजरत ईसा सलाम ने तो मुझे एक धर्म दिया है और दो धर्म मेरे हैं जबकि रोटियां तीन हैं इनमें से आधी रोटी हजरत ईसा आल सलाम खाएंगे और आधी रोटी मुझे मिलेगी लिहाजा बेहतर है कि मैं एक रोटी पहले ही खा लूं। चुनाचा उसने रास्ते में जो तीसरी रोटी थी वो खा ली और बाकी दो रोटियां लेकर हजरत ईसा आई सलाम के पास पहुंचा। हजरत ईसा आई सलाम और शागिद ने जब खाना खा लिया तो हजरत ईसा आई सलाम ने शागिर्द से पूछा के तीन धर्म की कितनी रोटियाँ मिली थी शागिद ने जवाब दिया अः अल्लाह के नबी दो रोटियाँ मिली थी एक आपने खा ली और एक मैंने खा ली हजरत ईसा आई सलाम खामोश हो गए कुछ देर बाद वहाँ से रवाना हो गए रास्ते में एक दरिया आया शागिर्द ने होकर पूछा ए अल्लाह के नबी हम दरिया अबूर कैसे करेंगे जबकि यहाँ तो कोई कश्ती भी नजर नहीं आ रही हजरत ईसा आई सलाम ने फरमाया घबराओ मत मैं आगे चलूंगा तुम मेरा दामन पकड़ कर पीछे चलते आना खुदा ने चाह तो हम दरिया पार कर लेंगे चुनाचा हजरत ईसा आई ने दरिया में कदम रखा और शागिर्द ने भी इनका दामन थाम लिया अल्लाह के हुक्म से आपने दरिया इस तरह अबूर किया कि आप के आपके पाओ भी गीले ना हुए शगिर्द ने देखकर कहा मेरी हजारों जाने आप पर कुर्बान हो आप जैसे साहिब नबी पहले कभी माब्स नहीं हुआ हजरत ईस्सी आई सलाम ने फरमाया ये मुआजा देख कर तेरा आमान में कुछ अजाफा हुआ है शगिर्द ने जवाब दिया जी हाँ मेरा दिल नूर ऐसी भर गया है फिर हजरत ईस्सी सलाम ने फरमाया अगर तुम्हारा दिल नूरानी हो चुका है तो बताओ रोटियाँ कितनी थी शगिर्द ने जवाब दिया ऐ अल्लाह के नबी रोटियां सिर्फ दो ही थी फिर हजरत ईसा आलाम वहां से आगे चल दिए रास्ते में हरनों का एक गोल गुजर रहा था हजरत ईसा आलाम ने एक हरन को इशारा किया तो वो आप आलाम के पास चला आया आप सलाम ने इसे झिबा करके इसका गोश्त खाया और अपने शगिर्द को भी खिलाया जब दोनों गोश्त खा चुके तो हजरत ईसा आलाम ने इसकी खाल पर ठोकर मारकर कहा कि अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा हरन जिंदा हो गया और वापस दूसरे हरनों से जा मिला शगिर्द ये मौजा देख कर हैरान हो गया और कहने लगा अल्लाह का शुक्र है कि जिसने मुझे आप जैसा नबी और उस्ताद अता फरमाया हजरत ईसा आलाम ने फरमाया ये मौज़ा देख कर तुम्हारे ईमान में कुछ इजाफा हुआ शगिर्द ने कहा अल्लाह के नबी मेरा अमान पहले से दुगना हो चुका है हजरत ईसा आलाम ने फरमाया फिर बताओ रोटियाँ कितनी थी शगिर्द ने फिर वही जवाब दिया अल्लाह के नबी रोटियाँ बस दो ही थी हजरत ईस्सी आलम फिर आगे की जानब चल पड़े एक जगह पर क्याम किया तो, तो देखते हैं कि एक पहाड़ के दामन में सोने की तीन ईंटें पड़ी हैं हजरत ईस्सी आलाम ने फरमाया एक ईट मेरी है और एक ईंट तुम्हारी और, और तीसरी ईंट उस आदमी की है जिसने तीसरी रोटी खाई थी ये सुनकर शर्गिर्द ने शर्मिंदगी से बोला तीसरी रोटी तो मैंने खाई थी हजरत ईसा आसमाम ने इस लालची शागिर्द को छोड़ दिया और चलते हुए फरमाया तीनों ईंटें ले जाओ और ये कहकर हजरत ईसा आलाम वहां से रवाना हो गए अब लालची शर्गिद ईंटों के पास बैठ कर ये सोचने लगा की इन्हें कैसे घर ले जाया जाए इसी दौरान कुछ डाकुओं का वहां से गुजर हुआ इन्होंने जब देखा कि एक शख्स के पास सोने की तीन ईंटे हैं तो इन्होंने इसे कत्ल कर दिया और आपस में कहने लगे कि ईंटे तीन हैं और हम भी तीन हैं लिहाजा हर एक शख्स के हिस्से में एक एक ईंट आएगी इतफाकन वो तीनों डाकू भी भूखे थे इन्होंने एक साथी को पैसे देकर कहा कि शहर करीब ही है वहां से रोटियाँ लेकर आओ और खाना खाने के बाद हम अपना अपना हिस्सा तकसीम कर लेंगे चुनाचा वो शख्स रोटियां लेने के बाद दिल में सोचने लगा अगर मैं रोटियों में जहर मिला दूं तो बाकी दोनों साथी मर जाएंगे और मैं तीनों ईंटों का अकेला मालिक बन जाऊंगा जबकि दूसरी तरफ इसके दोनों साथियों ने आपस में मशवरा किया कि अगर हम अपने साथी को कत्ल कर दें तो हमारे हिस्से में डेढ़ डेढ़ ईट आएगी जब इनका तीसरा साथी जहर आलूदा रोटियां लेकर आया तो इन्होंने मंसूबे के मुताबिक इस पर हमला करके इसे कत्ल कर दिया कत्ल करने के बाद उन्होंने खुशी में सोचा की अब खाना खा ले हमें खाना भी ज्यादा मिल गया है और सोना भी फिर जब इन्होंने रोटियाँ खाई तो वो दोनों भी जहर की वजह से ही वही पर मर गए फिर जब वापसी पर हजरत सलाम इसी रास्ते से गुजरे तो देखा कि इट्टे वैसी की वैसी रखी हैं जबकि पांच चार लाशें पड़ी हैं आप सलाम ने यह देखकर ठंडी सांस भरी और फिर फरमाया दुनिया अपने चाहने वालों के साथ यही सलूक करती है अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमारे दिल के अंदर आखरत की मोहब्बत पैदा फरमाए और दुनिया की मोहब्बत निकाल कर आखरत की फिक्र ज्यादा से ज्यादा करने की तोफ़ी ताफ़रमाए और हमें अल्लाह अपने और अपने रसूल के अहकाम पर चलने की तोफीक ताफ़रमाए तो पाँच वक्त नमाज अदा करने की तोफ़ीक ताफरमाए दोस्तों मजीद इस तरह की वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज़